हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय ईवी लाइफ। दोस्तों, एक और नए वीडियो के साथ में आप लोगों का स्वागत है। और आज मेरे पास जो वीडियो के अंदर गाड़ी खड़ी हुई है वो है भाई टाटा टियागो ईवी। अब भाई जैसे जैसे 2026 में ईवी का ट्रेंड बढ़ रहा है और फ्यूल प्राइसेस बढ़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं लोगों को ये जो नंबर प्लेट है ना वो सुहाने लग गई है। कहने का मतलब ये है, पहले जो लोग इसको हेट करते थे अब उनको भी कहीं ना कहीं दिख रहा है कि भाई आने वाला फ्यूचर ईवी का है। और जब ईवी के बारे में जानने की कोशिश करी जाती है ना, तो लोग सबसे ज़्यादा सर्च करते हैं यूट्यूब के ऊपर। और यूट्यूब पे ऐसा ही नहीं है कि सब कोई सच इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर रहा है, या कहने का मतलब सही इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा है। मैं बताता हूँ क्यों ऐसी बात बोल रहा हूँ। अगर आप मेरे टाइटल और थंबनेल के अंदर देखोगे तो मैंने मेंशन करा है कि आज की वीडियो में हम गाड़ी की बैटरी के बारे में बात करेंगे। अब आपको ये तो पता होगा कि एक ईवी गाड़ी में दो तरीके की बैटरी मिलती है। एक बड़ी वाली जो इसके फ्लोर के अंदर लगी होती है, जो गाड़ी को चलाती है, और एक दूसरी बैटरी होती है जो कि बोनट के अंदर आपको देखने को मिलती है। आज उसी बैटरी के बारे में बात करेंगे कि जो लोग जानना चाहते हैं ना इस बैटरी का क्या यूज़ है एक ईवी गाड़ी के अंदर, वो मैं आपको प्रॉपर बताऊंगा। और जो मिस इन्फॉर्मेशन फैला रहे हैं ना इंटरनेट पे कि ये बैटरी से एसी चलता है, वो चलता है, ये फलाना ढिमक्का, बहुत सारी बातें हो रही हैं, तो वो सारा कंफ्यूजन इस वीडियो से मैं आपका जो है दूर करने वाला हूं। तो चलिए बिना देरी करे वीडियो कर लेते हैं शुरू। अब आगे बात करें तो उससे पहले मैं आपको बोनट खोल के दिखाता हूं, ताकि आपको सारी चीजें पता चलें कि मैं जो इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं ना। और ये वीडियो ना सिर्फ ऊपरी ऊपरी बातों के लिए नहीं रहेगी कि मैं सिर्फ आपको ऊपरी ऊपरी तरीके से बता दूं। बिल्कुल प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा गाड़ी कैसे काम करती है, क्या कुछ है, इस बैटरी का इस्तेमाल गाड़ी के अंदर क्यों करा गया, वो आपको इस वीडियो से जानने के लिए मिलेगा। अब चलो बोनट उठाते हैं। बोनट उठाना बहुत सिंपल तरीका है, इस तरीके से उठ जाएगा और यहाँ पे आपको जो ये बैटरी है वो लगी दिखाई देने वाली है। अब एक और चीज बताता हूँ, गाड़ी है चालू। अगर आपको थोड़ा सा देखना है, अगर आपको आइडिया लेना है ना, तो मैं आपको चलो सारा प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ। ये देखो गाड़ी चालू है ना, इससे आपको पता लग जाता है कि भाई आपकी गाड़ी जो मेन बैटरी है, मेन जो बड़ी वाली बैटरी है, वो चालू है कि नहीं चालू है। अब इसको बंद कर देते हैं, बहुत ईजी तरीका है। देखो एसी भी जो है चालू हो गया है, कहने का मतलब जो फैन है वो भी चालू हो गया है। तो इसको मैं बंद करके आता हूँ, नहीं तो ये आवाज करेगा। वैसे गाड़ी का एसी आई थिंक नहीं भाई चालू नहीं है, आई थिंक गाड़ी गर्म हो रही है, इसलिए गाड़ी ने खुद से डिटेक्ट करके जो है इस फैन को चालू कर दिया है। देखो, जबकि अंदर से एसी बंद है फिर भी चल रहा है। तो इससे आपको गाड़ी के बारे में ये भी पता चल जाएगा कि गाड़ी इतनी खुद से कैपेबल है कि अगर गाड़ी गर्म होती है या कोई भी ऐसा दिक्कत आती है, गाड़ी खुद से ही सारी चीज़ें मैनेज कर लेती है। अब बात करेंगे एक चीज़ की और मैं एक काम करता हूँ, आपको बूट खोल के दिखाता हूँ। तो एक काम करते हैं, इसको इस तरीके से करते हैं और आ जाओ पीछे। अब मैं पीछे लेके क्यों आया हूँ पता है, रीज़न है उसका। मेरे को आपको दिखानी है गाड़ी के साथ दी गई है टूल किट। अब इस टूल किट के अंदर नॉर्मली आपको एक ये इस तरीके का टूल मिलता है। देन अगर मैं पूरा बाहर निकालूं तो आई थिंक, हाँ भाई, एक ये गाड़ी को टो करने के लिए मिलता है, ये व्हील खोलने के लिए, और एक चीज़ ये मिलती है जिसके ऊपर ये ऑरेंज की जो ओवरऑल कवरिंग है ना प्लास्टिक की या पीवीसी की, वो आपको दिखाई देगी। और ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है बहुत ज़्यादा ईवी के अंदर। अब ईवी मोस्टली ना, देखो लोगों को लगता है कि सिर्फ बैटरी वगैरह और मोटर वगैरह का सेटअप आपको दे रही है और उसके अंदर ज़्यादा कुछ होता नहीं है। अब मेरे को ना ये थोड़ा सा बंद करनी पड़ेगी, नहीं तो आपको प्रॉपर नहीं समझ में आएगा। चलो एक काम करते हैं, देखो गाड़ी ड्राइव में डली हुई है और चालू है। मैं करता हूँ इसको बंद इस तरीके से। अब जो है ना बिल्कुल शांत हो जाएगी। देखो बिल्कुल सारा कुछ शांत हो चुका है। तो इस टूल का पता है क्या यूज है, अगर आप देखोगे तो जितनी भी हाई वोल्टेज वाली केबल्स है ना वो भी ऑरेंज के अंदर है और ये भी ऑरेंज के अंदर है। अब कंपनी को खुद से पता है कि इसकी जरूरत कभी ना कभी पड़ सकती है। अब इसकी जरूरत क्यों पड़ेगी, मेरे को आपको प्रॉपर प्रैक्टिकल करके दिखाना पड़ेगा। मैं अगर आपको बताऊं ना प्रॉपर, अगर आपको प्रैक्टिकल करके नहीं भी देखना है तो एक काम करते हैं, इस वाली बैटरी को कंप्लीट बाहर निकाल लेंगे, या इनके प्रॉपर जो टर्मिनल है ना वो निकाल देंगे, और फिर देखेंगे गाड़ी चालू होती है नहीं होती है। उसके लिए कुछ नहीं करना है। अगर मैं इस तरीके से इसको रिमूव करूंगा ना तो ये बहुत इजीली जो है रिमूव हो जाने वाला है। और ये देखो भाई इस तरीके से जो है ये लूज हो जाएगा। बाकी इस तरीके से कर ही लेते हैं। चलो प्रॉपर इसको हो गया लूज। अगर मेरे को ये बाहर निकालनी है, ये बाहर निकल गई, और मैं इसको इधर की तरफ लगा देता हूं। अगर अब मैं ट्राई करूंगा ना गाड़ी चालू करने के लिए, तो भाई आप एक चीज नोटिस करोगे कि गाड़ी कंप्लीटली जो है बंद हो जाएगी। और अगर मैं कुछ भी जो है करूंगा ना ट्राई, कुछ भी काम नहीं करेगा, चाहे इंफोटेनमेंट हो, चाहे भाई इसकी एमआईडी वगैरह, सब कुछ बंद हो जाएगा। तो एक चीज तो आपको यहाँ से ये पता लग जानी चाहिए कि इस बैटरी से कहीं ना कहीं गाड़ी के चालू होने का भी लेना देना आपको यहाँ पे नजर आएगा। लोग जो कहते हैं ना इससे एसी चलता है, कि इससे वो होता है, ये होता है, आओ जरा मैंने आपको एक बार प्रैक्टिकल करके दिखा दिया ना। जैसे ही रिमूव करा गाड़ी ऑन होना बंद हो जाएगी।
अब एक काम करते हैं, इसको इधर की तरफ लगा देते हैं, ठीक है, इस तरीके से, और ऐसे आवाज आती है, मतलब गाड़ी के अंदर जो पावर है ना 12 वोल्ट वाली वो अंदर जाने लग गई है। और अगर मैं अब इसको ट्राई करूंगा ना, देखो गाड़ी प्रॉपर चालू हो गई, और जैसे ही मैं सेल्फ मारूंगा आप नोटिस करोगे कि अभी फिलहाल यहाँ पे देखो आपको रेड ही जो है दिखाई देने वाला है। चलो स्टीयरिंग को थोड़ा सीधा कर लेते हैं। आई थिंक अब आपको अगर मैं थोड़ा सा दिखाऊं प्रॉपर इस तरीके से, देखो भाई दिख रहा है आपको, प्रॉपर रेड ही के अंदर आ चुके हैं। ड्राइव में डालूंगा ना, ये देखो इस तरीके से ड्राइव के अंदर भी आ चुकी है। चलाना चालू करूंगा तो चलने लगेगी। अगर मैं अब जो चलती गाड़ी का अगर ये तार हटा दूं या नेगेटिव टर्मिनल रिमूव कर दूं तो क्या गाड़ी चलेगी? वही तो मेन देखना है, क्योंकि लोगों का कहना है कि इससे गाड़ी का एसी चलता है। अब लेट से मैं इस वाले टर्मिनल को ऐसे करता हूं, इधर से निकाल देता हूं, निकाल दी। अगर आप अब देखोगे ना तो भाई गाड़ी अभी भी आपको चालू नजर आएगी। मैंने कुछ करा तो नहीं है, देखो रेडी के अंदर है। लोग कहते हैं उस वाली बैटरी से एसी चलता है, चलो लो एसी चालू कर देते हैं। यहाँ पे आप फोकस रखो, ये देखो लो एसी भी चलने लग गया, सब कुछ वर्किंग है। अगर मैं ब्रेक दबा के इसको सेलेक्ट करूंगा इस तरीके से तो गाड़ी ड्राइव के अंदर भी यहाँ पे जो है आ जाने वाली है, दिख रहा है आपको। और अगर मैं चलाना चाहूं तो भाई अब जो ये गाड़ी है ना मेरी मेन बैटरी पैक पे चलने लगेगी। सब कुछ चालू है, देखो एसी वगैरह की भी आपको आवाज आ रही होगी। तो फिर ऐसा क्या है इस बैटरी में कि भाई ये टर्मिनल रिमूव करने के बाद भी चल रही है? अब मैं आपको प्रॉपर सारा कुछ बताऊंगा। पहले कर देते हैं एसी बंद, और जो लोगों को डाउट है ना ऑफ कर दो। देखो गाड़ी चालू ही छोड़ देता हूं, आपको भी ऐसा लगे ना कि भाई मैंने कुछ इसमें अनकट करा है। मैं इसलिए अनकट ही वीडियो बना रहा हूं ताकि कहीं भी ये डाउट ना रहे। एक काम करते हैं, हाँ तो भाई ये डाउट ना रहे कि भाई मैं आपसे कुछ भी छुपा रहा हूं या कुछ ऐसी चीज कर रहा हूं। तो एक काम करते हैं, मैं लगाता हूं इसको, तो देखो वायर रिमूव है और फिर भी गाड़ी वर्किंग है। तो इस बैटरी का मुद्दा है क्या, अगर आप वो जानना चाहते हो ना तो मैं अब आपको प्रॉपर बता देता हूं। देखो भाई अब अपनी ईवी गाड़ी में ये जो 12 वोल्ट वाली बैटरी रहती है ना वो सेम वही काम करती है जो हमने पेट्रोल डीजल के अंदर देखा है। और पेट्रोल डीजल के अंदर इस गाड़ी का क्या काम होता है? स्टार्ट करने का, हॉर्न चलाने का, या फिर जो हेडलाइट है वो चलाने का। बट जब तक गाड़ी चालू नहीं है या गाड़ी का इंजन चालू नहीं है, जैसे ही आप गाड़ी का इंजन चालू करते हो तो ये बैटरी हो जाती है डिस्कनेक्ट, और जो मेन गाड़ी के अंदर ऑल्टरनेटर होता है उससे गाड़ी चार्ज करती है बैटरी, और उससे जो है सारा कुछ चलता है। वही सेम तरीका इस गाड़ी के अंदर है। एक बार जैसे आपने सेल्फ मारा तो गाड़ी की बैटरी ने सप्लाई दी मेन बैटरी पैक को। बैटरी पैक के अंदर लगे होते हैं मेन रिले और अपने जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले बेसिकली उन्हें प्रॉपर बोला जाता है, और कॉन्टेक्टर भी आप उन्हें कहीं ना कहीं कह सकते हो। और जैसे ही वो ऑन होते हैं इस बैटरी का काम हो जाता है खत्म, और सारा कुछ जितना भी गाड़ी के अंदर लोड चल रहा है, चाहे ये कूलेंट पंप हो, चाहे मेन मोटर हो, चाहे बैटरी पैक को ठंडा करना हो, चाहे एसी हो, चाहे हीटर हो, या गाड़ी के इवन हेडलाइट और हॉर्न हो, सब कुछ उस बैटरी पैक से चलता है। तो भाई इतना बड़ा ब्रांड और इतनी तगड़ी टेक्नोलॉजी अगर आपको देखने के लिए मिल रही है ना तो ऐसा मत सोचो कि जो लोग पागल बना रहे हैं कि इस बैटरी से इस गाड़ी का एसी चल जाएगा। भाई थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ कि इस बैटरी से गाड़ी का एसी चल कैसे सकता है, कोई लॉजिक ही नहीं बनता ना। तो ये जो टाटा ने टूल दिया है ना ये इसीलिए दिया है कि कभी भी कोई दिक्कत आए तो एक बार आपको रिमूव करना है, इजीली रिमूव कर सकते हो इस वाली चीज को। तो कंपनी को भी पता है इस टूल की कीमत क्या है। तो जो लोग मिसकंसेप्शन कर रहे हैं ना या मिस इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं इस चीज को लेके कि इस बैटरी से क्या होगा, भाई क्यों दे रखी है, एसी चलता है, ये चलता है, वो चलता है, अब आपको समझ में आ गया होगा कि इस बैटरी का मकसद क्या है। और पता है जब भी सेल्फ मारते हो, चलो मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखो मैंने कैमरा एंगल जो है ना एक पोजीशन पे सेट कर दिया है, और इस माइक को भी ना मैं गाड़ी से अटैच करूंगा, और आपको एक चीज सुनाता हूँ कि भाई जो ये आवाज करती है ना गाड़ी क्यों करती है, जो मैंने बात बोली है ना उसका आपको प्रूफ भी तो चाहिए। तो वो प्रूफ अब मैं आपको देता हूं। इसको लगा देते हैं माइक को इसकी जगह पे। सो भाई आपको आइडिया मिल गया होगा कि मैं ये वाली चीज आपको क्यों दिखा रहा था। जब भी आप सेल्फ मारते हो तो होता क्या है, तो आई थिंक आपको समझ में आया होगा। नहीं आया मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूं। तो जब भी आप सेल्फ मारते हो ना एक इलेक्ट्रिक कार के अंदर, तो ये जो 12 वोल्ट वाली बैटरी है ना
इसकी जो मेन पावर है वो जाती है सबसे पहले बड़े वाले बैटरी पैक के अंदर, जहां पे आपको एक रिले आपको दिखाई देती है, देन दूसरी तरफ जो कॉन्टेक्टर लगा होता है वो आपको दिखाई देता है। और जैसे आप सेल्फ मारते हो ना, तो वो जो 12 वोल्ट वाली पावर है पहले उन दोनों के अंदर जाती है, वो दोनों ऑन होते हैं, देन उसके बाद जो मेन बैटरी पैक की पावर है वो वापिस इधर तक आ जाती है। और दिखाता हूं कैसे क्या कुछ होता है। तो देखो, ये जो नेगेटिव टर्मिनल है ना, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये कनेक्टेड है बॉडी से, और ये जो पॉजिटिव वायर है वो कनेक्टेड है इसके पॉजिटिव से, और इसके साथ ही एक वायर और कनेक्टेड है, वो फ्यूज बॉक्स के अंदर जा रहा है। लॉजिक कुछ नहीं है। तो जैसे ही इस बैटरी की सप्लाई पहले यहाँ पे जाती है, यहाँ से जाती है मेन बैटरी पैक के अंदर, ऑन हो जाता है बैटरी पैक, उसके बाद रिटर्न पावर यहाँ से आती है जो कि बैटरी को यहाँ पे पॉजिटिव देती है। और जो नेगेटिव है, जो ये आप देख पा रहे हो, ये वाला जो अलग से वायर लगा हुआ है जो कि इससे कनेक्टेड है, ये अगर आप देखोगे तो ये कनेक्टेड है इस बॉडी से यहाँ पे। तो जो नेगेटिव है वो मिलता है यहाँ से, और जो पॉजिटिव है वो मिलता है यहाँ से, और फिर 12 वोल्ट वाली बैटरी है वो चार्ज होने लग जाती है जैसे ही गाड़ी ऑन हो जाती है। अगर चलते टाइम पे मैंने रिमूव कर दी तो जब तक चाबी लगी हुई है, जब तक गाड़ी चालू है, तब तक ये सारा जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम है गाड़ी का वो सारा काम करेगा, और जैसे ही आपने चाबी निकाली तो सब कुछ बंद हो जाएगा। चलो दिखाता हूँ इस चीज का भी आपको प्रूफ दिखाता हूँ। मान लो अगर ये गाड़ी मैंने करी इस तरीके से, चाबी लगा के चालू हो गई गाड़ी चालू, देखो भाई यहाँ पे ड्राइव वगैरह ये सारी चीजें न्यूट्रल वगैरह दिखाने लगेगा। और आ जाओ, मैं एक बार नेगेटिव जो टर्मिनल है ना उसको यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ इस तरीके से। ठीक है, रिमूव कर दिया, गाड़ी वर्किंग है, सब कुछ चल रहा है गाड़ी का, चाहे हॉर्न हो चाहे लाइट हो, सब कुछ वर्किंग है। चलो मैं आपको एक बार दिखाता भी हूँ। अगर आप हॉर्न चलाओगे ना, चालू है, लाइट ऑन करोगे, देखो भाई लाइट भी दिखा देता हूँ लगे हाथ, ये देखो हेडलाइट भी चालू है, जबकि ये वाला जो वायर है वो रिमूव है। और एसी भी चालू करके दिखाता हूं, अगर किसी को लग रहा है ना, तो प्रॉपर चीजें दिखाने का मुद्दा यही है। देखो एसी भी चालू हो गया, और इसको कर देते हैं कम, बट ये चल जब तक ही रहा है कि भाई जब तक आपने सेल्फ मार रखा है, कहने का मतलब गाड़ी ऑन है। अगर गलती से मैंने कहीं पे ऐसा रहा कि मैंने इसको इस तरीके से कर दिया बंद, तो भैया सारी पावर चली जाएगी गाड़ी के अंदर से। अगर मैं चाबी घुमाऊं ना, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे कुछ भी चालू नहीं होगा। तो 12 वोल्ट वाली बैटरी का मेन सिर्फ पर्पस ये है कि भाई जो मेन गाड़ी की बड़ी वाली बैटरी है उसको चालू कर देती है ये छोटी वाली बैटरी, जैसे हमने पेट्रोल और डीजल के केस में देखा है। उसके बाद सब कुछ हो जाता है बंद, और फिर सारा कुछ चलता है बड़ी बैटरी से। तो भैया जो इंटरनेट पे अफवाह चल रही है ना कि इस बैटरी से गाड़ी का एसी चलता है, कि वो चलता है, ये होता है, फलाना ढिमक्का, पता नहीं क्या क्या नी रूमर चल रहा है इंटरनेट पे, तो मैंने इस वीडियो से आपको सारा प्रूफ दिया है। अगर आप एक ईवी गाड़ी खरीद रहे हो ना, तो आपको ये सारी चीजें मुझे लगता है कि पता होनी चाहिए, और इसलिए मैंने ये वाली वीडियो बनाई है। बाकी इसको दोबारा से इसकी जगह पे जो है लगा देते हैं, और इसको जब अगर आप छूते भी हो ना तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मान लो मैं इसको इस तरीके से छू लूंगा तो कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि नॉर्मली ये 12 वोल्ट वाली बैटरी, इससे कुछ होता नहीं है। तो ये मैं आपको मोस्टली जो है दिखा रहा हूँ। बाकी इसको जो है एक बार प्रॉपर फिट कर देते हैं, बहुत ईजी है, ज्यादा कोई मेहनत करनी नहीं पड़ती, बट मैं आपको फिर भी जो है एक बार करके दिखा देता हूं। देखो भाई, इसको इस तरीके से फिट कर देते हैं, इस तरीके से, और ऐसे। अब ये प्रॉपर लॉक हो गई, इसको भी लॉक कर दो। अब ये अपनी गाड़ी उस तरीके से फंक्शन जो है करने लगेगी। इसलिए ईवी गाड़ी की जो ये वाली बैटरी रहती है ना, वो लंबा चलती है पेट्रोल और डीजल के कंपैरिजन में, क्योंकि पेट्रोल और डीजल में क्या है कि ज्यादा तेज आप सेल्फ मारते हो, बैटरी डिस्चार्ज होती है, फिर आप चार्ज करते हो, तो डिस्चार्ज चार्ज ज्यादा करोगे तो डेफिनेटली बैटरी तो खराब होगी। और ईवी के केस में ज्यादा कोई इस पे लोड पड़ता नहीं है, जैसे आपने मारा और आपने बड़ी बैटरी चालू हुई, और फिर जो है ये सारा कुछ बाईपास हो जाता है, और सारा जो पावर आउटपुट है वो यहाँ से मिलता है। इससे देखो मैं आपको प्रॉपर दिखाता हूँ, यहाँ से इनपुट जो प्लस वाली वायर है वो यहाँ पे कनेक्टेड है। अगर मान लो मैं इसको आपको इस तरीके से रिमूव करके दिखाऊं, देखो ये जा रही है इस तरीके से यहाँ पे, और ये वाली जा रही है इस तरीके से अंदर। तो कहना का मतलब यहाँ पे एक जंक्शन सा बना रखा है, यहाँ से इनपुट जा भी सकती है, आउटपुट आ भी सकती है। तो ये इस तरीके से सारा कुछ काम करता है, और इसको वापस लगा देते हैं इसके अंदर इस तरीके से। और ये मेरी बैटरी मैंने खुद से जो है चेंज कराई है। मेरे साथ इश्यू क्या हुआ था, अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे देखोगे तो अलग से आपको ये चीज हाईलाइट होती हुई दिख जाएगी। और देखो यहाँ से हटा के भी दिखा देता हूँ, यहाँ पे भी टच करोगे ना कुछ नहीं फर्क पड़ेगा। तो ये मेरा वायर टूट गया था, और गाड़ी हो गई इस टाइम पे बंद। हमें लगा कि भाई बैटरी जो है खराब हो चुकी है, क्योंकि 3 साल हो गए। हमें तो यही लग रहा था कि पेट्रोल वाली गाड़ी की बैटरी जो है मोस्टली 3 साल ही चलती है,
तो वो चीजें जो है फिर सामने आई और फिर पता चला बाद में एट द एंड कि भाई इसका ये वायर टूटा हुआ था। बैटरी हमने नहीं लगवा ली, जब तक चार्ज थी तब तक गाड़ी काम कर रही थी, और जैसी डिस्चार्ज हुई है छोटी वाली बैटरी और भाई सब कुछ हो गया बंद। क्योंकि यहाँ से जब तक कंटिन्यूस सप्लाई इस बैटरी पैक को नहीं मिलेगी और यहाँ से फ्यूज बॉक्स तक नहीं जाएगी तो सारा कुछ फंक्शन नहीं करता है। अगर मैं ये पॉजिटिव टर्मिनल भी हटा दूं ना तो सारा एज इट इज वर्क करेगा जब तक ये टर्मिनल यहाँ पे कनेक्टेड है। देख रहे हो ये वाली जो चीज है, अगर मैं थोड़ा सा क्लोजअप में लेके आऊं, ये चीज या फिर ये चीज, अगर इन दोनों में से कुछ भी डिस्कनेक्ट हुआ तो आपकी इलेक्ट्रिक गाड़ी फंक्शन नहीं करेगी और उसमें माल फंक्शन आएंगे और चलते चलते हो भी सकता है बैटरी लो की वार्निंग दिखाने लगे। तो ये ओवरऑल सारी वर्किंग है इस छोटी वाली सी बैटरी की। भले ही छोटी है बट काम बहुत बड़ा करती है इलेक्ट्रिक कार के अंदर। चलाती भले ही नहीं है पर चलाने का सारा मुद्दा इसी पे ही है, सारी जिम्मेदारी इस छोटी सी बैटरी पे है। तो अगर आप किसी की वीडियो देख के बहुत ज़्यादा एक्साइट हो रहे हो ना तो इस वीडियो से आपको आइडिया लग जाएगा। सो आई होप आपको इस वीडियो से जो ये छोटी वाली बैटरी लगी हुई है ना उसके बारे में सब कुछ जानने के लिए मिला होगा। अगर आप इस तरीके की और इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो तो सिर्फ आपके पास एक ही तरीका है, ये जो लाल वाला बटन है ना उसको दबा देना और अपने यारों दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। और जो लोग इस तरीके की मिस इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो बना रहे हैं ना उनको आपको सिर्फ एक ही चीज़ कहनी है, भाई थोड़ा सा सीख लो, थोड़ा सा पढ़ लो, तब जाके वीडियो बनाना, ताकि आपको और मुझे भी इंफॉर्मेशन बढ़िया मिले। मैंने आपको सब कुछ प्रैक्टिकल करके दिखाया है और ये प्रैक्टिकल मैंने खुद से सीखा है, ऐसा नहीं है कि मैंने कहीं से पढ़ के आपको सारा कुछ बताया हो। पढ़ी हुई चीज़ कहीं ना कहीं भूली जा सकती है बट जब आप प्रैक्टिकल करके कुछ चीज़ सीखते हो तो आपको कहीं ना कहीं उस वाली चीज़ पे कॉन्फिडेंस भी रहता है, और इसलिए मैंने आपको कॉन्फिडेंस से ये सारी चीज़ें इसको टच वगैरह करके आपको दिखाया भी है। मुझे कुछ हुआ तो नहीं ना, तो आपको इससे भी आइडिया आपको लग जाएगा कि जो छोटी वाली बैटरी है इससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है, सिर्फ पड़ता है तो मेन बैटरी पैक को चालू करने के लिए जो एक पावर सप्लाई चाहिए होती है वो इस 12 वोल्ट वाली बैटरी से मिलती है। जैसे ही 12 वोल्ट वाली बैटरी से सप्लाई उसके अंदर गई, बड़ा वाला बैटरी पैक ऑन हुआ, पावर आउटपुट देना स्टार्ट किया, इस बैटरी का काम खत्म और ये फिर से रिचार्ज होने लग जाती है। और एक और चीज़, जब आपकी गाड़ी जो मेन एसी चार्जर है उस पर कनेक्टेड है ना तो उस टाइम पे भी ये बैटरी जो है चार्ज होती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ चलते टाइम पे ही चार्ज होगी, जब आप चार्जर लगाओगे ना तो ये चार्ज होती है उस टाइम पे। तो ये ओवरऑल सारी चीजें हैं। बोनट को करते हैं बंद। अगर आप ईवी के बारे में और भी कुछ जानना चाहते हो तो सिर्फ एक काम आप कर सकते हो, नीचे कमेंट में लिख देना कि भाई आपको क्या कुछ और जानना है इलेक्ट्रिक कार के बारे में। मैं डेफिनेटली वीडियो लाऊंगा और चैनल पे कई सारी वीडियोस डली हुई हैं, डेफिनेटली आप उनको भी देख सकते हो। और अगर आप और हटके कुछ वीडियो देखना चाहते हो तो आप सिर्फ सर्च बार में या यूट्यूब में जाके लिख देना EV 9580, तो आपको बहुत सारी वीडियो की जो ओवरऑल प्लेलिस्ट है वो मिल जाएगी, वहां पे जाके भी आप देख सकते हो। तो सिर्फ आज की वीडियो में यही था। आप मुझे बताओ आपको ये टियागो EV या एक इलेक्ट्रिक कार के बारे में जो ये बैटरी लगी हुई है उसकी फंक्शनिंग या उसकी वर्किंग समझने के बाद कैसा आपको लगा। इंटरेस्टिंग टॉपिक था, डेफिनेटली मैंने पूरा कवर करा है, आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो मेरी सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और ज़्यादातर दोस्तों के साथ शेयर कर देना। थैंक यू।